तो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू भव्य मोटर्स। तो लेकर आ चुका हूँ आपके लिए 6 महीने पुरानी 2024 जनवरी की TVS राइडर ब्लैक कलर में सिंगल ओनर गाड़ी, फुल्ली मिंट कंडीशन में गाड़ी आने वाली है। किलोमीटर्स की बात करें तो गाड़ी रनिंग हुई है सिर्फ और सिर्फ 4000 किलोमीटर। स्क्रैचलेस कंडीशन में गाड़ी मिल जाएगी आपको। इसकी कैश प्राइस हम कोट करें 90,000। अगर 90,000 नहीं बन पा रहा है कोई बात नहीं, लेकर आना है सिर्फ और सिर्फ 25,000 डाउन पेमेंट गाड़ी पे लोन करके मिल जाएगा। तो गाड़ी देखने के लिए आपको आना है भव्य मोटर्स साकिना का सफ़ेद पुल में। और ऐसे ही रील्स और डील्स के लिए फॉलो कर दीजिए भव्य मोटर्स के इंस्टाग्राम पेज को।